हेलो गाइस, राम राम जी, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। हेलो गाइस, आज हमने डीप फ्रीज मंगाया है अपनी दुकान के लिए। दुकान में था छोटा फ्रीज था, उसमें ना पेप्सी वगैरह नहीं आती थी सारी, और इसलिए हमने डीप फ्रीज लिया। उसमें कोल्ड ड्रिंक भी नहीं आती थी सारी, वो छोटा था, इसलिए हमने डीप फ्रीज मंगाया उसको करने के लिए। और उनके पापा ओपनिंग करते हैं 500 लीटर का सब कुछ आ जाएगा। ओपनिंग करना स्वास्थ्य बना ठीक कर रहे हैं।